हेलो दोस्तों, देखिए मैंने ये आलू स्नैक्स घर पर बनाए हैं। आप लोगों को इसकी फुल रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पर जाए, देखें मैंने कैसे बनाया, देखें सीखें। और मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो मेरी वीडियो को फुल वॉच करें। ज़्यादा लंबी नहीं होती है मेरी वीडियो, तो आप लोग ज़रूर देखें मेरी वीडियो, लाइक करें। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू।